मैं जब भी लगाता हूँ ना, इसको पहले मैं होम पे लेके आता हूँ कि चलो जी अगर कहीं मिस भी हो या हमारे हाथ से कंट्रोल हो रहा है, उसको होम पे लेके आए और यहाँ उतर जाए अपनी जगह पे। ये वहाँ नहीं उतरा, कंटिन्यू होम दबाते ना, बल्कि उल्टा डिस्कनेक्ट हो गया। क्या ये इधर है? ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अज़ीज़। सिर्फ गीदड़ नहीं है, चुप रहना सारे। भाई हाँ इस तरफ से जाएं, उसके नीचे से ना जाएं। सही। इस तरफ से हैं। बड़ी ऊपर आ गए। सुनी थी ये आवाज़ें? यार एकदम शुरू हुई है ये आवाज़ें तो। साथ में ये लगा छोटे बच्चे चीख रहे हैं। जी हाँ, मुझे इंसानी बच्चों की आवाज़ लगी। और सिर्फ गीदड़ों की आवाज़ें नहीं थी, उनके साथ और भी आवाज़ें थी। दरख्तों के अंदर कहाँ गई? अब कहाँ गई? सामान भाई, अगर ये गीदड़ होते तो और शोर करना था ना इनको। भाई ये लाइट थोड़ी भी नजर आती है ना इन लोगों को, ये खामोश हो जाते हैं। अच्छा। दूर से भी लगे इन लोगों अच्छा को। अच्छा अच्छा, अल्लाह करे ऐसा ही हो, लेकिन बड़ी खौफनाक आवाज़ें जी। अभी हमला करने में भी देर नहीं करते हैं भाई। यहाँ ये 50-50, 100-100 साथ हैं, बिल्कुल फुल जंगल इलाका है ना। ये आवाज़ें कैसी थी यार? अब यहाँ पे जानवर डर गए इनकी आवाज़ें सुन के। ये सन्नाटा महसूस कर रहे हैं आप? यार मैं उस भाई के साथ आया था ना समझ पे, इधर मुझे घंटियों की आवाज़ें आई थी। पता नहीं आप लोगों ने सुनी नहीं सुनी? सुनी थी? मैंने सुनी। आओ साथ आओ। छाल वाले जो दरख्त हैं जरा नीचे भी देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आई आ रही है? आ रही है? कुरानी क्या हो? घंटी घंटी सुनिए। हम चलते हैं, आती है, रुकते हैं, रुक जाती है। ये आई, आ रही समझ भाई? ये आवाज़ कैसी है? अब घंटियों की आ रही है। तरफ घूम रही है आवाज़। बिस्मिल्लाह। इसमें से घंटियों की आवाजें आ रही हैं यार, सुन रहे? कौन बैठेगा यहाँ पर? क्या है ये? क्या है? हाँ, किसी ने जंप मारा है। अमन बिन पत्तों वो रास्ता देखें। है? वो रास्ता देखें। कौन सा रास्ता? ये रास्ता नदी का। कूदा कौन है? एक मरतबा हम आए थे इधर रात को जी, जो एक कबूतर पकड़ने आए थे। मेरा जो चाचू था उसको झटका लग गया था फालिज का। जंगली कबूतर पकड़ने आए थे। क्यों? उसको खिलाने के लिए, उसका जो खून होता है, उसका गोश्त होता है, लगाने के लिए, खिलाने के वैसे लिए। कहते हैं कि जी अक्सर मैंने सुना है, टोटके हैं कि कहते हैं जी जो बच्चा या बंदा तोतला बोलता हो ना, जिसकी ज़बान क्लियर ना हो, उसको कबूतर के अंडे जो है ना, सुनी ये वो पीछे दरख्त से आई है, वो देखें, सुनी बड़ी ना आवाज़। अब घुंघरों की जैसी हो गई, झांझर जैसी। बहरहाल जी, तो बताते हैं जी जिनको तोतलापन हो ना, उनको कबूतरों के अंडे दिए जाते हैं, उनकी जर्दी, तो कहते हैं जी वो सही हो जाता है। जैसे फालिज का बता रहे हैं, तो जंगली कबूतर का खून या उसको खिलाया जाता है ताकि उसका वो बीमारी की एक शिफा के लिए। टोटका है, गर्म भी होता है। तो आप उस मकसद से कबूतर पकड़ने आए यहाँ पर, फिर क्या हुआ? सर हम तकरीबन 5-6 बंदे थे। ठीक है, हम कबूतर पकड़ने आए, लेकिन इतनी आवाज़ें हैं हम खुद भाग गए थे। 5-6 लोग? हाँ। चल के देखें। जी सर। चले भाई, हम 6 तो नहीं 5 लोग हैं, लेकिन चल के चेक करते हैं कि आया अभी वो आवाज़ें आती हैं नहीं आती। चलें जी, बिस्मिल्लाह।
कबूतर पकड़ने कहाँ जा रहे थे आप? सर कबूतर पकड़ने हम नीचे जा रहे नीचे जा रहे थे? इसके नीचे जा रहे थे? थे। हाँ तो आवाज़ें आई यहाँ से आवाज़। समझ में देखा ही है? नहीं भाई आप लाइट दें और मंजर देखें। कहाँ है? ये जो सुन रहे आवाज़? जी भाई। ये कबूतर नहीं है, चमगादड़ है। स्मेल भी कितनी खतरनाक है। लाइट फुल करें, अब देखें। अस्सलाम वालेकुम। कोई है? चिराग भाई ठीक हो ना? हाँ बहुत मौत की घूमते ही हैं भाई, ध्यान से ना किनारे पर ही हैं। तो आप नीचे गए जी हाँ कबूतर पकड़ने जी और नीचे आवाज़ें आई हाँ नीचे इधर ये जो गार है ना वहीं से आवाज़ आई। उस गार में? हाँ इस गार को पीछे से देख सकते हैं वहाँ से? हाँ सर चलो आए दिखाएं। जी हाँ, ये आग लगी है ऊपर। कैसे आग लगी यहाँ लगी हुई है? तो वो है कि नहीं होता, जमीन ही नहीं है। नहीं होता, सवाल ही पैदा नहीं होता। ये कोई हीट है, कोई गर्म चीज़ है जिससे ये जला है ऊपर। सीढ़ी है यार। चलें भाई? चलें नीचे? हैं? चलें? नीचे नहीं नहीं काम का नुकसान हो जाएगा। पहले भी तो गए थे। पहले सर गए थे लेकिन हम 5-6 बंदे थे, हम मतलब ऐसे गए थे, हमारे को पता नहीं था। पहली मरतबा हम आए थे तो लोगों वालों को बता दिया भाई इधर नहीं आओ, कबूतर पकड़ने किसी और जगह पे जाओ, काम का नुकसान हो जाएगा आप लोगों का। ऊपर इनके देखो मेन जगह यही है सजा भाई। आए जी वहाँ से देखें इसको। ये रास्ता है? बिस्मिल्लाह। ये क्या जगह है यार?